हेलो गाइस, हम आए हैं मछली खींचने के लिए। कन्नौर देख रहे हैं, माथा पानी साइड नज़ारा। तो मैं यहाँ मछली खींचने के लिए, क्योंकि आज खा रहे हैं घर में नया, तो आज मछली पकड़ना है। तो देखिए गाइस, हमारे गांव का जंगल, ये है रास्ता, पेडाग्री रास्ता। इस झोड़े में मछली है, तो खींचेंगे, पकड़ के दिखाते हैं फिर मछली। पूरा चकाक हो गया जंगल, क्योंकि पूरा नर्सरी आप देख रहे होंगे, आउट साइड तार बंधा हुआ है, तो पूरा नर्सरी आ गया है यहाँ पर। तो मछली पकड़ने के बाद आपसे करते हैं बात। ओके।